दोस्तों मैं आलोक मौर्य आपके एक बार फिर चैनल पर आया हूँ। सर मैं कुंभ मेले में आया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं तमाम तरीके का जो है खाना वगैरह, और आप देख सकते हैं यहाँ पे हर तरीके का उत्पाद आपको उपलब्ध है। तमाम तरीके की यहाँ चीज़ें हैं। आप मेले में आकर के पूरा लुत्फ भी उठा सकते हैं जो है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना अच्छी व्यवस्थाएं की गई हैं। मैं सर का आप लोगों से मैं चाहूँगा कि एक बार आप अवश्य आइए और यहाँ पर देखिए ये विदेशी आए हुए हैं, काफ़ी विदेशी आए हैं। मैं आपको इनका भी लुत्फ दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं इस वीडियो में काफ़ी अच्छा वीडियो दिख रहा है। ये हमारे चैनल पर उपलब्ध है, आप देख सकते हैं।